फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल डेली नीड्स। आज हम देखने वाले डाबर का सीतोपलादी चूर्ण। ये खांसी के लिए बहुत उपयुक्त है। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और मैंने इस रिलेटेड कुछ लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किए, वहाँ से आप प्रोडक्ट ले सकते हैं। चलिए तो फिर देख सकते हैं। डाबर सीतोपलादी चूर्ण खांसी से राहत। कितनी भी खांसी हो, ये चूर्ण खाने से के बाद वो तुरंत ही निकल जाती। यहाँ पे उनका बारकोड है। इसकी MRP है 134 रुपीज़। बैच नंबर है, मैन्युफैक्चर डेट है, एक्सपायरी डेट भी दी है। देखिए यहाँ पे इसका नेट वेट है 60 ग्राम। मैन्युफैक्चर इन इंडिया बाय डाबर इंडिया लिमिटेड, SPC 162 MIA, अलवेर, राजस्थान 301-030, रजिस्टर ऑफिस एंड कंज्यूमर सेल 8/3, असफ ऑल रोड, न्यू दिल्ली 110002। ईमेल एड्रेस है, देखिए यहाँ पे dabarcares@dabar.com। टोल फ्री नंबर भी है यहाँ पे। डाबर सीतोपलादी चूर्ण गिव्स रिलीफ इन कफ। ये देखिए, आयुर्वेदिक औषध, आयुर्वेदिक सार संग्रह चूर्ण प्रकार, मतलब ये आयुर्वेदिक है। आयुर्वेदिक मेडिसिन, आयुर्वेद सार श्रृंगार चूर्ण, स्टोर आउट ऑफ रीच ऑफ चिल्ड्रन, मतलब चिल्ड्रन के हाथ में नहीं देना चाहिए। रिकैप टाइटली आफ्टर एवरी यूज़, मतलब ये पैक खोलने के बाद आपको तुरंत इसको बंद करना है। देखिए, मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। ये बहुत ही अच्छा है खांसी के लिए। ये देखिए, ये है डाबर का सीतोपलादी चूर्ण। इसको आप शहद के साथ भी खा सकते हो। थोड़ा सा शहद लेके आप इसको मिला के खा सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू। आपको ये कैसे इस्तेमाल करना है, इसमें कौन से इंग्रेडिएंट्स है, वो मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ से पिल हियर, मतलब यहाँ से निकालना है। देखिए, खींच के, ये देखिए। और ये देखिए, अभी इसमें सब लिखा है। देखिए, इंग्रेडिएंट्स, सीतोपलादी चूर्ण गिव्स रिलीफ इन कफ से राहत देता है। इंग्रेडिएंट्स इसमें ईच 5 ग्राम प्रिपेयर्ड फ्रॉम पावर ऑफ फॉलोइंग टी वैग, ये सब है इसमें। देखिए, इसके साथ इंडिकेशन भी दिया है। देखिए, और आपको कैसे यूज़ करना है यहाँ पे दिया है। देखिए, डोसेज 2 ग्राम, मतलब हाफ स्पून लेना है 2 times a day with a honey और as directed by the physician। मतलब आपको शहद के साथ इसको ले सकते हैं, या और कोई फिजिशियन या डॉक्टर से आप पूछ सकते हैं। इसको आधा चम्मच लेना है, उसमें
हनी मिक्स करके ये यूज़ करना है। डाइट लाइट एंड इजीली डाइजेस्टेबल फूड लेना है। ये जब आप लेते हो कफ्स का ये चूर्ण, तो आपको लाइट और इजीली जो जैसे डाइट होता है वैसे फूड लेना चाहिए। अवॉइड हेवी ऑयली और स्पाइसी फूड, मतलब स्पाइसी फूड आपको नहीं खाना है, ऑयली भी नहीं खाना है और हेवी भी। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे उन्होंने हिंदी में भी दिया है। उपयोग खांसी, श्वास रोग, हाथों और पैरों में जलन, मंदाग्नि आदि में उपयोगी, ये सब इसमें यूज़ होता है। देखिए, मात्रा 2 ग्राम लेनी है, लगभग आधा चम्मच दिन में 2 बार मधु के साथ या चिकित्सक के निर्देशानुसार, मतलब हानि के साथ आप इसको ले सकते हैं। पथ्य लघु एवं सुपाच्य भोजन, मतलब कोई भी हल्का खाना आप खा सकते हैं। अपथ्य गरिष्ठ अत्यधिक तेलम एवं मसालेदार भोजन, आपको मतलब स्पाइसी नहीं खाना चाहिए, ऑयली भी नहीं खाना चाहिए आपको। ये सब। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।